सैचुरेटेड एंड अनसैचुरेटेड कार्बन कंपाउंड्स. सैचुरेटेड कंपाउंड मीन्स विच हैव ओनली सिंगल बॉन्ड. ओके सो दिस इज लाइक मीथेन. इन मीथेन वी हैव सीन स्ट्रक्चर ऑफ मीथेन. कार्बन हैज फोर इलेक्ट्रॉन्स इन इट्स आउटर मोस्ट शेल. ओके सो कार्बन हैज फोर इलेक्ट्रॉन्स एंड हाइड्रोजन हैज वन इलेक्ट्रॉन इन इट्स आउटर मोस्ट शेल. ओके सो नाउ कार्बन शेयर्स वन वन इलेक्ट्रॉन विथ ईच ऑफ द हाइड्रोजन एंड हाइड्रोजन ऑल्सो ऑफर्स वन इलेक्ट्रॉन फॉर शेयरिंग. सो दिस वे द ऑक्टेट ऑफ कार्बन एंड टू इलेक्ट्रॉन्स ऑफ हाइड्रोजन आर कंप्लीटेड. सो वॉट इज द बॉन्ड बिटवीन कार्बन एंड हाइड्रोजन? सिंगल बॉन्ड. दिस इज ऑल्सो सिंगल बॉन्ड. दिस इज ऑल्सो सिंगल बॉन्ड एंड दिस इज ऑल्सो सिंगल बॉन्ड. ओके सो दिस इज स्ट्रक्चर ऑफ मीथेन. Such type of compounds where there is single bond between the carbon and the other element, these are called saturated compounds. Saturated means their valencies are full and they are normally not very reactive. Okay. Is it clear? What are saturated compounds? Compounds yes, have ma'am. Single bond. Okay. So, ma'am, I have got time okay. now. Now, in this, carbon are linked together with single bond. Okay. Now, sometimes what happens, carbon is linked with double bond. In case of ethene, next एक और compound हम आगे पढ़ेंगे. इसमें क्या होता है? दो इसका formula होता है C2H4. Okay. Here two carbon atoms are there. Okay. So carbon has four electrons in its outermost shell. So 1, 2, 3, 4. Okay. 1 minute. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okay. Four hydrogen are there. Each of them offer one electron for sharing. Now carbon shares two electrons among themselves. This carbon offers two electrons for sharing. This carbon also offers two electrons for sharing. So here it is sharing one electron. Here also it is sharing one electron. But here they are sharing two electrons. So is carbon, jab ye carbon apna count karega, it will count this way. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And this carbon when it will count this way. So this way their valencies are complete and as carbon offers two electrons for sharing, carbon-carbon double bond is there. This type of compounds are called unsaturated compounds. Double bond or triple bond, the compounds which are having double or triple bond are called unsaturated compounds. This is also the structure of ethene which I have just now told. Yahan pe they have shown it by cross. Electrons of carbon are shown by cross and I have shown it by dot. Okay. Similarly, triple bond we form karte hai carbon-carbon. The formula in next compound is ethyne. It has triple, yahan pe ethyne ka formula hota hai C2H2. Two carbon atoms. This offers three for sharing. This also offers three electrons for sharing and one electron they share with hydrogen. So, this is a double bond. Now, this is a single bond. This is also single bond and carbon-carbon. This is double bond. Okay. Now, when this carbon will count, it will count this way. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And when this carbon will count, it will be this way. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. So, this way, this is actually, iska structure jab banayenge, तो ये ऐसा होता है कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड एंड वन हाइड्रोजन इज देयर एंड वन हाइड्रोजन इज देयर. इसका नाम नेम ऑफ दिस कंपाउंड इज इथाइन. दिस इज ट्रिपल बॉन्ड. दिस बोथ आर अनसैचुरेटेड कंपाउंड. सो आई एम समराइजिंग हियर वॉट सल्फर का. ओके ओके आई विल शेयर दैट ऑन ग्रुप. एक्चुअली क्या है कि कंप्लीट तो ये भी हो जाता लेकिन इसमें if I would have ethene, ethyne,
इथीन का फॉर्मूला है C2H4, एथाइन का है C2H2। हाइड्रोकार्बन्स आर द कंपाउंड्स व्हिच हैव ओनली हाइड्रोजन एंड कार्बन इन इट। अल्केन्स, अल्केन्स का जनरल फॉर्मूला होता है CnH2n+2, वेयर n इक्वल्स टू 1, 2, 3, 4 एंड सो ऑन। मतलब फर्स्ट मेंबर जो इसका होगा उसमें जब n इक्वल्स टू 1 पुट करेंगे तो ये हो जाएगा C, n की जगह 1 पुट करेंगे तो C1, और यहाँ पे n की जगह 1 पुट करेंगे तो 2 × 1+2, ओके 2 × 1+2, सो इट विल बी CH4। ओके, फर्स्ट मेंबर ऑफ अल्केन्स इज मीथेन। यहाँ पे इसके एंडिंग में ए एन ई आता है, अल्केन्स के फर्स्ट अल्केन ए एन ई विल बी द सफिक्स। ओके, सेकेंड मेंबर ऑफ अल्केन्स इज C2H2 × 2+2, सो इट इज इक्वल टू C2H6। नेम ऑफ दिस मेंबर इज ईथेन। ओके, सो दिस इज ईथेन, दिस इज अल्केन्स आर सैचुरेटेड और ये दोनों होते हैं अनसैचुरेटेड। थर्ड मेंबर, तो इसमें ऐसा चलता है, फर्स्ट मेंबर इज मिथ, मीथेन, ईथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन, ओके, देन पेंटेन, हेक्सेन एंड सो ऑन। मीथेन मींस एन इज 1, ईथेन एन इज 2, प्रोपेन एन इज 3, ब्यूटेन एन इज 4, पेंटेन एन इज 5 एंड हेक्सेन एन इज 6। ये हम क्या पढ़ रहे हैं, हम अभी सिर्फ अल्केन्स पढ़ रहे हैं। अल्केन्स का जनरल फॉर्मूला होता है CnH2n। अब जब n 1 है तो ये जो फर्स्ट कंपाउंड होता है वो है मीथेन, n 2 है तो सेकेंड कंपाउंड होगा ईथेन। अब जो नेक्स्ट में अगर n 3 पुट करूंगी मैं तो जो कंपाउंड बनेगा उसका नाम होगा प्रोपेन, PROPANE। नेक्स्ट इफ आई पुट n इक्वल्स टू 4 इट विल बी ब्यूटेन, n इक्वल्स टू 5 इट विल बी पेंटेन एंड n इक्वल्स टू 6 इट विल बी हेक्सेन। ओके, सिमिलरली फॉर अल्कीन्स, अल्कीन्स आर डबल बॉन्ड, देयर जनरल फॉर्मूला इज CnH2n। ओके, तो फर्स्ट मेंबर इसका जो होता है यहाँ पे n इक्वल्स टू 2 से स्टार्ट होता है, 2, 3, 4, 5, क्योंकि डबल बॉन्ड, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड होना चाहिए, सिंगल ही कार्बन होगा तो देयर हाउ इट विल बी डबल बॉन्ड। सो फर्स्ट मेंबर इज C2H4, नेम ऑफ दिस मेंबर इज, कार्बन 2 है तो इसका नेम होगा ईथीन। ओके, अल्कीन, अल्कीन्स एंड फर्स्ट मेंबर इज ईथीन, कार्बन विल बी 2, देन कार्बन इज 3, एन इज 3 हियर, सो C × 3, H × 3, 2 × 3, दैट इज C3H6। नेम ऑफ दिस कंपाउंड विल बी प्रोपीन, हियर ENE इज सफिक्स। ओके, दिस आर अल्कीन्स एंड अल्काइन्स। ऐसे ही इनके फर्दर मेंबर्स कैन ऑल्सो बी रिटन, लाइक वेन C4H8 इट विल बी देयर, इट विल बी ब्यूटीन। नेक्स्ट C5H10 इट विल बी पेंटीन। ओके, नाउ अल्काइन, इसका फॉर्मूला होता है CnH2n-2, n इक्वल्स टू 2, 3, 4, 5 एंड सो ऑन। फर्स्ट मेंबर ऑफ अल्काइन ग्रुप इज C2H2 × 2-2, दैट इज इक्वल टू C2H2। नेम ऑफ दिस कंपाउंड इज ईथाइन, दिस इज बिकॉज ऑफ दिस सफिक्स YNE। व्हेन C विल बी 3, n विल बी 3, इट विल बी C3H2 × 3-2, दैट इज इक्वल टू C3H6-2, दैट इज H4। नेम ऑफ दिस कंपाउंड विल बी प्रोपाइन। मैम व्हाई कांट n बी 1? वन मिनट, एक्चुअली अल्कीन्स एंड अल्काइन्स आर डबल बॉन्ड एंड ट्रिपल बॉन्ड। ओके, सो डबल बॉन्ड एंड ट्रिपल बॉन्ड बिटवीन कार्बन एटम्स, तो एक अकेला ही कार्बन एटम होगा तो उन दोनों दो के, मतलब कार्बन बॉन्ड तो हमेशा दो के बीच में होता है ना, सो डबल एंड ट्रिपल बॉन्ड वॉन्ट बी पॉसिबल। सो इन बोथ दिस केसेस एन इक्वल्स टू 2, स्टार्टिंग कंपोनेंट कंपाउंड इज फ्रॉम एन इक्वल्स टू 2। ओके, नाउ अल्केन्स आर लीस्ट रिएक्टिव,
among three, alkanes are least reactive. Alkenes and alkynes are more reactive than alkanes.